हाँ जी, तो कैसे हो सब भाई लोग। आज हम आपके लिए एक और नए शानदार एक्सपेरिमेंट वीडियो लेकर आए हैं। आप देख सकते हो हमारे पास RTR 180 बाइक है। साथ ही साथ आप देख सकते हो हमारे पास जो मिर्ची बम है वो पूरे संख्या में 1000 है। आप देख सकते हो पूरे 1000 मिर्ची बमों की लड़ी है हमारे पास। अब सिंपली करेंगे क्या, हम जो RTR का पीछे का टायर होता है उसके जो पीछे की तरफ हमें जो मिर्ची बम की जो लड़ी है उसको पूरे टायर के गोल राउंड में हमें चिपका देंगे और उसके बाद में लगाने वाले मिर्ची बम की लड़ी को आगे और इस बाइक को चलाने वाले हैं। इसके बाद में देखते हैं कि वीडियो में कैसा नज़ारा आपको दिखाई देता है। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो में बड़ा मज़ा आने वाला है। आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। अब दोस्तों हम लगाते हैं इसको आग, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए और पहली बार विजिट कर रहे हो तो अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके पास में एक छोटी सी बेल है उसे भी दबा दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। बड़ी मेहनत से वीडियो बनाया। अब करते हैं हम हमारा जो एक्सपेरिमेंट है वो चालू।